घन घमंड नभ गर्जत घोरा प्रिय ही डरपत मन मोरा। दामिनी दमक रहना घन माही खल के पृथ्वी जथा थित नहीं। आकाश में बादल गुमड़ गुमड़ कर घोर गर्जना कर रहे हैं। प्रिया सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है। बिजली की चमक बार दोष ठहरती नहीं, जैसे दुष्ट की प्रति स्थिर नहीं रहती। भरस ही जलद भूमि ने आराय जथा न वही बुद्ध विद्या पाए। बूंद आघात सही गिरी के से खल के वचन संत सह जैसे। बादल को एक समय पाकर नीचे उतर कर बरसे हैं, जैसे विद्या पाकर विद्वान नम्र हो जाते हैं। बूंदों की चोट पर्वत के से सहते हैं, जैसे दुष्टों के वचन संत सहते हैं। सूर्य नदी भरी चली तोराई जस थोरेऊ धन खल इतराई। भूमि परत भाड़ा पर पानी जनो जी वही माया लपटानी। छोटी नदियाँ भरकर किनारों को तोड़ाती हुई चली, जैसे थोड़े धन में से भी दुष्ट इतरा जाते हैं। मर्यादा का त्याग कर देते हैं। पृथ्वी पर पड़ते ही पानी गंदा हो जाता है। हो गया जैसे शुद्ध जीव के माया लिपट गई हो। समिटी समिटी जल भरी तलावा जिमे सदगुण सज्जन कही पावा। सरित जल जल निधि महु जाई होई अचल जिमे जीव हरि पाई। जल एकत्र होकर तालाब भर रहा, जैसे सदगुण एक कर सज्जन के पास चले आते हैं। नदी का जल समुद्र में जाकर वैसे स्थिर हो जाता है, जैसे जीव श्रीहरि को पाकर अचल आवागम से मुक्त हो जाता है। हरित भूमि तृण संकुल समुझी पर ही नहीं। पंथ जीवी पाखंड बाधते गुप्त हो ही सदग्रंथ। पृथ्वी घास से परिपूर्ण होकर हरी हो गई, जिससे रास्ते समझ नहीं पड़ते। जिससे पाखंड मत के प्रचार से सदग्रंथ लुप्त हो जाते हैं। दादुर धुनी चहु दिशा सुहाई। वेद पढ़ी जनो बटो समुदाय। नव पल्लव भय बेटा पने का साधक मन जस मिले विवेका। चारों दिशाओं में डकों की ध्वनि ऐसे सुहावनी लगती, मानो विद्यार्थी के समुदाय वेद पर रहे वाने को वृक्षों में नए पत्ते आ गए हैं, जिससे वे ऐसे हरे भरे एवं सुशोभित हो गए, जैसे साधक का मन विवेक ज्ञान प्राप्त होने पर हो जाता है। अर्क जावस पात बिनु भई वो जस स्वराज खल उद्यम गई। वो खोजत कथु मिले नई धूरी करी क्रोध जिमे धर्म ही दूरी। मादार और जवा सब बिना पत्ते के हो गए, उनके पत्ते झड़ गए हैं, जैसे उस राज्य में दुष्टों का उद्यम जाता रहा है। उनकी एक भी नहीं चलती, धूल कहीं खोजने पर भी नहीं मिलती। जैसे क्रोध धर्म को दूर कर देता, अर्थात क्रोध का आवेश होने पर धर्म का ज्ञान नहीं रह जाता। शशि संपन्न सोमयी कैसी उपकारी के संपत्ति जैसी। निशीतम घन खा गोत विराजा जनुदम भिन्न कर मिला समाजा। अन्न से युक्त कहलाते हुए खेतों से हरी भरी पृथ्वी कैसी शोभित हो रही है, जैसी उपकारी पुरुष की संपत्ति रात के घने अंधकार में जुड़ में शोभा पा रहे, मानो दम्भियों का समाज हार जुटा हो। महावृष्टि चली फूटी क्यारी, जिमी स्वतंत्र भय बेग रही नारी। कृषि निवा रही वही चतुर किसाना, जिमी बुध तजी मोह मदमाना। भारी वर्षा से खेतों की क्यारियाँ फूट चली है, जैसे स्वतंत्र होने से स्त्रियाँ बिगड़ जाती हैं। चतुर किसान खेतों को निरा रहे हैं, उनमें से घास आदि को निकाल कर फेंक रहे हैं, जैसे विद्वान लोग मोह मद और मन का त्याग कर देते हैं। दीकेत चक्रवाक खग नाही कली ही पाई, जिमी धर्म पराही। ऊसर वर सही तृण नहीं जामा, जिमी हरिजन ही उपज न कामा। चक्रवाक पक्षी दिखाई नहीं दे रहे हैं, जैसे कलियुग को पाकर धर्म भाग जाते हैं। ऊपर से वर्षा होती है पर वहाँ घास तक नहीं उगती, जैसे हरिभक्त के हृदय में काम नहीं उत्पन्न होता। विविध जंतु संकुल मही प्रजा बाढ़, जिमी पाई सुराजा। जहाँ तहाँ रहे पातिक थकी नाना, जिमी इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना। पृथ्वी अनेक तरह के जीवों से भरी हुई उसी तरह शोभायमान है, जैसे स्वराज्य पाकर प्रजा की वृद्धि होती है। जहाँ तहाँ अनेक पथिक थक कर ठहरे होते हैं, जैसे ज्ञान उत्पन्न होने पर इंद्रिया शिथिल होकर विषयों की ओर जाना छोड़ देती है। दुआ कहो प्रबल बह मारुत, जहाँ तहाँ मेघ बिलाही। जिमी कपूत के उपजे कुल सज्जन नासाही। कभी कभी वायु बड़े जोर से चलने लगती है, जिससे बादल से जहाँ तहाँ गायब हो जाते हैं। जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल के उत्तम धर्म शिष्टाचार नष्ट हो जाते हैं। कहो दिवसमान निबिड़तम
कबहु को प्रकट पतंग बिनसई उपजई ज्ञान जिमि पाई कुसंग सुसंग। कई बादलों के कारण दिन में घोर अंधकार छा जाता है और कभी सूर्य प्रकट हो जाते हैं, जिसे कुसंग पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है और कुसंग पाकर उत्पन्न हो जाता है। वर्षा विगत सरस ऋतु आई लक्ष्मण देखूं परम सुहाई फूले का सकल मही छाई जसु जानू वर्षा व्रत प्रकट बुढ़ाई। ये लक्ष्मण देखो वर्षा बीत गई और परम सुंदर शरद ऋतु आ गई। फूल हुए काश से भरी सारी पृथ्वी छा गई, मानो वर्षा ऋतु ने काम रूपी सफेद बालों के रूप में अपना बुढ़ापा प्रकट किया है। उदित अगस्ती पंथ जल शोषा जिमी लोभाई सोसाई संतोषा सरिता सर निर्मल जल सोहा संत हृदय जसगत मद मोहा। अगस्त के तारे न होने उदय होने ऊपर मार के जल को सोख ले, जिस संतोष लोक को सीख लेती है नदियाँ और तालाबों का निर्मल जल ऐसी शोभा पा रहा है जिससे मद और मोह से कई संतों का हृदय। रस रस सुख सरित सरपानी ममता त्याग करी जिमी ज्ञानी जानी शरद ऋतु खंजन आए पाई समय जिमी सुख सुहाय। नदी और तालाबों का जल धीरे धीरे सूख रहा है, जैसे ज्ञानी विवेकी पुरुष ममता का त्याग करते हैं। शरद ऋतु जानकर खंजन पक्षी आ गए, जिसे समय पाकर सुंदर सुखुत आ जाते हैं, पुण्य प्रकट हो जाते हैं। पंख न रेणु सो हसी धरनी नीति निपुण नृप के जैसी करनी जल संकोच विकल वही मीना अभूत कटुम्बु जिमी धनहीना। ना कीचड़ ना धूल इससे धरती निर्मल होकर ऐसी शोभा दे रही है जैसे नीति निपुण राजा की करनी जल के कम हो जाने से मछलियाँ व्याकुल हो रही हैं, जैसे मूर्ख विवेक शून्य कुटुम्बीग्रस्त धन के बिना व्याकुल होता है। बिनु घन निर्मल स्व आकाश हरिजन परिहारी सब आशा कहूँ कहूँ वृष्टि सारदी थोड़ी कहूँ एक पाव भक्ति जिमी मोरी। बिना बादलों का निर्मल आकाश ऐसा शोभित हो रहा है जैसे भगवत तख्त सब आशाओं को छोड़कर सुशोभित होते हैं। कहीं कहीं विरले ही स्थानों में शरद ऋतु की थोड़ी थोड़ी वर्षा हो रही है, जैसे कोई विरले ही मेरी भक्ति पाते हैं। तो चले हर्षी तजी नगर नरक तपास बनिक भिखारी जिमी हरि भक्ति पाई श्रम तजी आश्रमी चारी। शरद ऋतु पाकर राजा तपस्वी व्यापारी और भिखारी क्रमशः विजय तप व्यापार और भिक्षा के लिए हर्षित होकर नगर छोड़कर चले, जैसे श्री हरि की भक्ति पाकर चारों आश्रम वाले नाना प्रकार के साधन रूपी श्रमों को त्याग देते हैं। सुखी मीन जे नीर आघाता जिमी हरि शरणना एक बाधा फूले कमल सो असर कैसा निर्गुण ब्रह्म सगुण भय जैसा। जो मछलियाँ था जल में है वे सुखी हैं, जैसे हरि के शरण में चले जाने पर एक भी बाधा नहीं रहती। कमलों के फूलने से तालाब कैसी शोभा दे रहा है, जैसे निर्गुण ब्रह्म सगुण होने पर शोभित होता है। गुंजत मधुकर सुखर अनुपा सुंदर खगरव नाना रूपा चक्रबाग मंदुके निशिपे की जिमी दुर्जन पर संपत्ति देखी। भूरे अनुपम शब्द करते हुए गूंज रहे तथा पक्षियों के नाना प्रकार के सुंदर शब्द हो रहे हैं। रात्रि देखकर चक्री मन में वैसे ही दुख हो रहा है जैसे दूसरे की संपत्ति देखकर दुष्ट को होता है। चातक रटत तृषाते हो ही जिमी सुखी लाई न संकर दोही सरदा तप निशी अशेषी अपहारई संत रस जिमी पातक टराई। पपिहा रट लगाए हैं उसको बड़ी प्यास है, जैसे शंकर जी का दोही सुख नहीं पाता, सुख के लिए झींकता रहता है। शरद ऋतु के ताप को रात के समान चंद्रमा हर लेता है, जिससे संतों के दर्शन से पाप दूर हो जाते हैं। देखी इंदु चकोर समुदायी चित वही जिमी हरिजन हरि पाई मसक दंस बीते ही न त्रासा जिमी द्वेष द्रोह के कुलनासा। चकोर के समुदाय चंद्रमा को देखकर इस प्रकार टकटकी लगाएं जैसे भगवत भगवान को पाकर उनकी निर्मी शेष नेत्रों से दर्शन करते हैं। मच्छर और डांस जाड़े के डर से इस प्रकार नष्ट हो गए जैसे ब्राह्मण के साथ वेर करने से कुल का नाश हो जाता है। दो भूमि जीव संकुल रह गए शरद ऋतु पाए सदगुरु मिले जाहि जिमी संशय ब्रह्म समुदाय। वर्षा ऋतु के कारण पृथ्वी पर जो जीव भर गए हैं थे वे शरद ऋतु को पाकर वैसे नष्ट हो गए जैसे सदगुरु के मिल जाने पर संदेह और भ्रम के समूह नष्ट हो जाते हैं।